इसका नाम गोलू है। इसको मस्कुलर डिस्ट्रॉफी की प्रॉब्लम है, जिसकी वजह से इसकी दोनों टांगें जो सूख रही हैं, और सूखने की वजह से इसको वीकनेस आ रही है पैरों में। ये उन्होंने सब जगह दिखाया, बहुत बड़े बड़े हॉस्पिटलों में दिखाया, फिर ये हमारे पास आए, हमने इनको ट्रीटमेंट दे रहे हैं। और हम इनको ट्रीटमेंट देने के बाद फिर बताएंगे डॉक्टर साहब इनको क्या क्या इनको। और ये इस बच्चे के 6 साल हो गए हैं। अच्छा, 6 साल में ये बताएं कि ये कुछ कमजोर भी हुआ है बॉडी से? बिल्कुल कमजोर हुआ। हाँ, बेटा नीचे बैठ कर दिखाना कैसे उठ पाते हो। बहुत मसल्स वीक। अब ये खड़ा नहीं हो पाता है, उठ नहीं पाते, बड़ी ताकत से उठना पड़ता है तुम्हें इस तरीके वही से। चलते चलते कभी कभी गिर भी जाता है। चलते चलते गिर भी जाते हो, जल्दी जल्दी गिर भी जाते हो। तो इस बच्चे को तुम बता रही हो 6 साल हो गए, इन्हें ये पता नहीं है कि ये बच्चा गिरा था या नहीं गिरा था, ये इन्हें कोई याद नहीं है ये बच्चे को कैसे हुआ है ये नहीं पता। तो ये बता रही है कि 6 साल से आप कौन है इसमें? मेरा ये बुआ का लड़का है। बुआ का लड़का। तो ये 6 साल से ये वीकनेस की तरफ जाता रहा है, टांगें कमजोर होती जा रही है, टांगें सूखती जा रही है। तो देखिए इस बच्चे की हम ये कोशिश करते हैं कि मतलब क्या नाम है, ये टांगों में मतलब वीकनेस कब खत्म हो जाएगी या कमजोरी कब खत्म होगी या टांगें सूखना बंद होंगी। मैं समझता हूँ कि आज से इस बच्चे की टांगें सूखना बंद हो जाएंगी। आज से कमजोरी और टांगें सूखना धीरे धीरे खत्म हो जाएगी, बच्चा वापसी होते चला जाएगा। इसीलिए मेरा वीडियो बनाने का मकसद है। ठीक है बेटा, अगर थोड़ा बहुत आराम मिले तो बताना, नहीं मिले तो बिल्कुल मत बताना, ठीक है? लग रही है? बस बस बस। तो पहले पता नहीं चलती मेरी कमर में दर्द आता है, अब पता चल रही है। कल भी आना। ये रोल हाँ हुई, अब तो पता चल रही है वीर। अरे वीर पता चल रही है। देख भैया भाई अंगी देख देख देख। अच्छा ये तेरी हो तेरी चिक कर रहा है, इसमें तो अभी कुछ कर भी ना नहीं। बस बस देख आवाज आ रही है कटर पड़ा, देख देख ये आ रही है, देख देख ये देख। अरे कुछ नहीं हो रहा, यही तो है तेरे अंदर, ये बस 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 बस। आराम वाला तो हंसा, तू तो रो रहा है, हैं? अरे अरे अब तो तेरी कमर फमर पीन हो रही ना है ना पक्का? पक्का। गर्दन वर्दन देखिए इधर उधर करके क्यों हवाली हो गई है? अब तू कंचे खेले करेगा गाँव में है? चलना बढ़िया लगा है, झूठ तो ना बोल रहे ना। ऐ सुना, इससे पूछे झूठ तो ना बोल रहा है? नहीं बोला, ना बता दिए। वो कौन है तेरे? वो कौन है? वो कौन है? पापा पापा देखा ना, है पापा खड़े थे, झूठ तो ना बोल रहा? ना सही में? सही में। तो चल के देखा फिर, चल के देखा। अब तू हल्के लगा तेरा शरीर है ना? हाँ ठीक हो जाए बच्चा तुम्हारा, ठीक है कर दूँ आने अंदर। इसे एक्सरसाइज भी दो, बच्चा ठीक हो जाएगा, जल्दी हो जाएगा। तो कट्टे बट्टे बोल रही है को है? इसे कोई खान पान मत रोकना इसका कुछ भी, तो बाहर की चीजें रोक देना, तली हुई चीजें बाहर चीजें मत कीजिए। तब तेरी बदल गई तो मैंने देख ली पहले। मम्मी समझ सकती है, इसकी मम्मी बुला कर अब ठीक है इसकी। चल देखो ये थी नहीं मम्मी इसकी, तो मम्मी को पता है। देखो चालू कर कागज के ना, चल सही है। अब जल्दी जल्दी चला के दिखा मम्मी को, मम्मी जल्दी जल्दी चल के दिखा ऐसे कागज, ना चल कुछ। ठीक है सही हो जाएगा जल्दी। सही। तुम्हारा विश्वास? हाँ मैं विश्वास, हाँ ठीक हो जाएगा, हमें तुम्हारा बहुत विश्वास है ना बेटा? अब तो ठीक हो जाएगा।